अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं ज़ुबैर और आप देख रहे हैं मेरा चैनल ज़ुबैर पाकिस्तानी, जिसमें मैं आपके साथ मुख्तलिफ़ किस्म की फ़सलें, क्रॉप्स शेयर करता हूं, उनकी मालूमात आपको देता हूं, मुख्तलिफ़ व्लॉग आपके साथ शेयर करता हूं। आज का हमारा व्लॉग है गंदम की बर्दाश्त के मतलब गंदम की हार्वेस्टिंग हो रही है। ये देखें, गंदम को काट के हमने बांधा हुआ है। ये आप ट्रैक्टर चलता हुआ देख रहे हैं। मशीन लगी हुई है, बंदे काम कर रहे हैं। ये देखें, गंदम काटी हुई पड़ी हुई है, तो इसमें मुख्तलिफ दोस्त मिल के ये हम निकाल रहे हैं। 240 ट्रैक्टर 2000 मॉडल नई मशीन है, जिसकी कारकर्दगी भी आपको दिखाते हैं। ये देखें, ये भूसा निकल रहा है, ये बाद में जानवरों के काम आता है। ये जनाब दाने जो हैं गंदम के, ये इसमें बोरों में भर्ती हो रहे हैं। ये देखें, इसके थ्रू ये गंदम जो है ना वो आ रही है बाहर, और हम इनको इसको स्टोर कर रहे हैं। इसमें जनाब क्या खूबसूरत नज़ारे हैं। आज है 18 अप्रैल 2021 जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ और आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। ये देखें, गंदम लगाई जा रही है मशीन के अंदर थोड़ी थोड़ी करके। उम्मीद है आप लोगों को आज का हमारा व्लॉग पसंद आएगा। तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दुआओं में याद रखें। बहुत शुक्रिया। वीडियो पूरी देखिएगा, इसमें आपको मुकम्मल हार्वेस्टिंग की इंफॉर्मेशन दी जाएगी। जी माशाल्लाह, हमारे इलाके में गंदम तकरीबन तमाम काटी जा चुकी है और अब हार्वेस्टिंग का मरहला जो है ना वो शुरू हो चुका है। मुख्तलिफ़ औक़ात में किसान मशीनें चलाकर गंदम को हार्वेस्ट करेंगे और फिर इस तरह ये 50-50 किलो के बोरे भर के गंदम रख दी जाएगी, बेची जाएगी या अगला पूरा साल खाने के लिए इस्तेमाल होगी। हमारे गाँव का भी नज़ारा आपको नज़र आ रहा है। पिछली तरफ गाँव हमारे में नज़ारा जो है गाँव का वो भी नज़र आ रहा है। ये मशीन है, मशीन काट कर भी देखते हैं आप माशाल्लाह, ज़बरदस्त है। भूसा भी बहुत ज़बरदस्त बन गया है। ट्रैक्टर की कारकर्दगी भी आप चेक करें। 2000 मॉडल ट्रैक्टर है, नया 20-21 साल नया तो नहीं है, 20-21 साल पुराना है, लेकिन प्रेशर नहीं है। दोनों का जोड़ अच्छा है और अच्छी कारकर्दगी दिखा रहा है। हालांकि शुरू के कुछ दिनों में जो है वो गंदम गीली होती है और मुश्किल पेश आती है गंदम निकालने में। इस वजह से ये ट्रैक्टर धुआं भी थोड़ा बहुत दे रहा है, लेकिन फिर भी कारकर्दगी काफ़ी है। ठीक है जी, उम्मीद है आपको हमारी आज की ये हमारे कारकर्दगी, मशीन की कारकर्दगी भी पसंद आई होगी और हमारी ये वीडियो भी आपको पसंद आई होगी कि गंदम किस तरह हार्वेस्ट की जाती है, दाने कैसे अलग अलग किए जाते हैं, भूसा कैसे अलग अलग किया जाता है। तो
ठीक है जी, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।